अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। आज मैं बना रही हूँ चिकन मंचूरियन विद फ्राइड राइस और ये इसका मेथड नंबर 2 है। ठीक है, मेथड नंबर जो 1 है वो रिलेटेड वीडियो में आपको लिंक शो हो रहा होगा, तो आप उस पर क्लिक करके प्ले के बटन पे क्लिक करके तो आप वो देख सकते हैं। ये मैंने मेथड नंबर 2 है, ये रेस्टोरेंट स्टाइल में, इसमें मैंने कॉर्नफ्लोर यूज़ किया है। जो मेथड नंबर 1 है वो विदाउट कॉर्नफ्लोर है। और आप चावल कैसे खाना पसंद करते हैं, आप किस मेथड से बनाते हैं। मुझे ज़्यादातर वन पॉट जो है वो खाने बनाने पसंद हैं, क्योंकि मुझे पानी मांजने का ज़रा भी शौक़ नहीं है। ठीक है, मेरी कोशिश यही होती है कि मैं बर्तनों का जो है वो कम से कम इस्तेमाल करूं, और लेकिन फिर भी हो जाते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़।